गाइस, बिना इंजन वाली ट्रेन का निर्माण करना किसी सपनों से कम नहीं है और इस सपने को सच कर दिखाया हमारे देश के इंजीनियरों ने। आप सोच रहे होंगे कि फिर यह ट्रेन काम कैसे करेगी जब उसमें इंजन ही नहीं लगा। आप परेशान ना हो, हम है ना आपको बताने के लिए। चलिए शुरू करते हैं। इससे पहले आपको बता दें कि यह ट्रेन 100 करोड़ की लागत में बनकर तैयार हुई है। यह भारत में विकसित ऊर्जा बनाने वाली पहली ऐसी ट्रेन है जो बिना इंजन के ट्रैक पर दौड़ेगी। इस ट्रेन का नाम है ट्रेन 18। अमूमन ऐसे ट्रेन को बनाने में 3 से 4 साल लगते हैं, मगर इसे सिर्फ 18 महीने में निर्माण का इतिहास रच दिया गया है। यह ट्रेन भारत की सबसे तेज चलने वाली ट्रेनों में से एक है। इस ट्रेन की अधिकतम स्पीड 220 किलोमीटर है, पर इसे 180 किलोमीटर की तेज रफ्तार तक चलाकर ट्रायल किया गया है। इस ट्रेन की खास बात यह है कि इस ट्रेन में दोनों तरफ चालक कैबिन है। ऐसे में ट्रेन को वापस मोड़ने का झंझट खत्म होगा, जिससे समय के साथ पैसों की भी बचत होगी।